अनजान कहानियों का आगाज यहीं से होता है। एक पुराना नक्शा, नए रहस्यों का प्रवेश द्वार। ज्ञान की खोज में लीन वो हर रहस्य को सुलझा सकती थी। एक तूफान सा आया, लेकर एक नया सपना। उसकी तार्किक नजरों में हर कहानी का सच्चा था। सूक्ष्मतम विवरण में ही अक्सर सबसे बड़ा सुराग छिपा होता है। जब प्राचीन कथाएं जीवन पाती हैं, तो हर पत्ता एक रहस्य बुनाई करता है। हर छोटी चीज अब एक बड़े रोमांच का हिस्सा थी। भोर की किरणें एक नई यात्रा का संकेत देती हैं, उम्मीद से भरी हुई। अब वे उस दुनिया में कदम रख रहे थे जहां पेड़ों की फुसफुसाहट हर कहानी कहती थी। जंगल की हर चीज एक नया आश्चर्य थी, उसके लिए एक नया दोस्त। दिशाओं को समझना उसका खेल था, जहां हर मोड़ एक पहेली थी। अब रास्ता ही चुनौती था, हर कांटा एक सवाल। कभी कभी सबसे बड़े सुराग सबसे अप्रत्याशित जगह मिलते हैं। उसके अंतर्ज्ञान ने उसके तर्क को एक नया मार्ग दिखाया। प्रकृति की शांति ने उन्हें एक पल का सुकून दिया। एक विशाल बाधा जो प्राचीन कहानियों की रक्षक थी। उसकी बुद्धि ने पत्थरों में छिपे शब्दों को समझा। उसकी कल्पना ने हर कहानी को नया रंग दिया, भले ही वो थोड़ी बेतुकी हो। जब तर्क और कल्पना मिले तो एक नया रास्ता खुला। अंधेरे में भी उम्मीद की किरण उनके साथ थी। प्रकृति ने अपने जादू से उन्हें रास्ता दिखाया। दीवारों की फुसफुसाहट ने एक नई पहेली को जन्म दिया। एक बंद रास्ता जहां उम्मीद की किरण धुंधली पड़ गई। योजना बी ही उसका आखिरी सहारा था। जब हर रास्ता बंद लगे, जब उम्मीद खोने लगे, तो एक छोटा चमत्कार रास्ता दिखा सकता है। सबसे छोटा जीव भी सबसे बड़ी पहेली का हल दे सकता है। सूर्यास्त की छायाएं एक नए रहस्य की ओर इशारा कर रही थीं। ये प्राचीन भूमि अपनी कहानियों को फुसफुसा रही थी। उम्मीद की अंतिम किरण भी अब धुंधली पड़ चुकी थी। एक की हार, दूसरे की अडिग दृढ़ता। सितारों में एक नया रास्ता जो केवल उसे ही दिखा। जब दो दिमाग मिलते हैं तो असंभव भी संभव हो जाता है। जब ब्रह्मांड ने अपने रहस्य खोले तो समय ठहर गया। असली खजाना हमेशा वही नहीं होता जो आंखों को दिखे। चमकता पत्थर नहीं, बल्कि एक चमकता रहस्य था, प्रकृति का सबसे बड़ा उपहार। उनकी आंखों में एक साझा जीत की चमक थी, जो दोस्ती की कहानी कह रही थी। तारों के नीचे उनकी कहानी अब सिर्फ उनकी थी। घर वापस, पर अब वे पहले जैसे नहीं थे। हर अंत एक नई शुरुआत थी, जहां हर दिन एक नया रोमांच था।